हंड्रेड परसेंट देखिए उनका केवल महाविकास आघाड़ी ने उनका एक प्रदीर्घ अनुभव रहा है तो उनके अनुभव का यानी पॉलिटिकल अनुभव का भी और एडमिनिस्ट्रेटिव अनुभव का भी फायदा लेंगे

उसको किस तरीके से हैंडल करना है राष्ट्रीय स्तर पर प्रधानमंत्री सक्षम है देश के कृषि मंत्री और अन्य मंत्रियों के साथ लेकर मैं समझता हूँ इसको हल करना चाहिए आपको याद होगा जो किसानों के तीन कानून बना अल्टीमेटली सरकार ने विड्रॉ किया पब्लिक ओपिनियन जानकर उसको फैसला लिया गया तो मैं नहीं समझता हम चाहते हैं कि देश के सभी तमाम किसानों को न्याय मिलना चाहिए किसानों की आत्महत्याओं को रोक लगाने के कम करने का प्रयास होना चाहिए और मुझे उसमें जो हो रहा है दोनों उसमें ध्यान निश्चित नहीं है ऐसी कोई बात नहीं चारा है हाँ उशीरा प्रश्न पहले से आला भाई आया अरे भाई जवाब तो सुनो यार आप एक आदमी प्रश्न जवाब पुढते नाही हो। असं आहे हा, हा प्रश्न हायकोर्टामध्ये आमच्या बाजूने निकाल लागलेला आहे अपीलमध्ये काही एजन्सी गेलेल्या आहेत ठीक आहे लीगल प्रोसेस जी आहे ती फॉलो हो होईल पण हा एक राजनैतिक अॅक्सिडेंट म्हणावा लागेल मला एवढंच म्हणायचं आहे आणि आय फेस नफ ऑफ दॅट मला वाटतं की फार काही चिंतेचा विषय वाटत नाही नाना पटोलेने प्रवेश दिलाच होता की नाही आम्ही राहिलेच ना आमच्याकडे ते आता त्यांची सवय आहे ते एका ठिकाणी टिकूच शकत नाही कुठल्या एका पदावर टिकू शकत नाही आता त्यांना अध्यक्ष बनवलं होतं ते तिने नेते सोडून त्यामुळे फार गांभीर्याने ते घेऊ नका ते जे सांगतात किया था उसके बाद अगली दिन क्या ये रात को ना राद किया गया फैसला नहीं जरूरी नहीं ऐसा है कि आ, सोच विचार तो चल ही रहा था और मैं देख रहा था अच्छा मूड है आज का तो उसने कर दिया उसने <laughs> <नहीं। laughs> ऐसा कोई जरूरी नहीं कि कोई चीज को कोई रिजल्ट देना ही चाहिए जी फिर आपने बीजेपी में प्रवेश करने का फैसला लिया जी तो देखिए मैं ये दो चीजों के लिए अलग जवाब देना चाहूंगा सबसे पहले तो ये फैसला आसान नहीं था बिल्कुल कहूंगा इट वॉज अ टोटल स्विच ओवर चेंज ओवर और ये करने के लिए काफी विचार विमर्श करना पड़ा ये मैं जरूर कहूँगा इट वॉज नॉट फॉर आई डोंट इट इन द इंटरेस्ट ऑफ द स्टेट ऑफ महाराष्ट्र इन द इंटरेस्ट ऑफ माई ओन डिस्ट्रिक्ट इन द इंटरेस्ट ऑफ द नेशन मैंने कुछ चीजें अच्छी हो रही तो उसमें अपना योगदान होना चाहिए पोलिटिकल भले जो भी चीजें हैंशन बिल्डिंग प्रोसेस इसमें आ, समय लगा है इट ऑज नॉट ए वन डे स्नैप डिसीजन ये <laughs> <laughs> दूसरा इश्यू है सर तो जरूर पार्टी ने मुझे बहुत कुछ दिया मैं नहीं मना नहीं कर रहा हूँ पर यह भी सच है मैंने भी पार्टी के लिए बहुत योगदान दिया जिसके लिए महाराष्ट्र में कांग्रेस पार्टी को निश्चित ताकत मिली ये भी कोई डिनाई नहीं कर सकता आई एम पर्सनली क्योंकि पार्टी के लिए पार्टी की लीडरशिप के लिए ऑब्लाइज हूँ बट अचानक अगर तुम मेरे बोछार कोई चीज की करते हो योग उचित नहीं है क्योंकि मैंने फैसला किया इंडिविजुअली मेरे पार्टी को डैमेज करने की कुछ नहीं क्योंकि माई ओन पर्सनल डिसीजन बट मैंने भी पार्टी में मेरा योगदान क्या है वो मेरी नेशनल पार्टी जानती है उसमें ट टॉक अबाउट वॉट लेस है स्विचिंग ऑन टू अम नाव सो आई थिंक इट्स बेटर बी डिस्कसम देवे तीन मोटे नेता पीढ़ा कांग्रेस मे होता है ती परंपरा परंपरा विरोधी थे। थे ती ते, ते विरोधी पक्ष नेत्यांना तुम्हाला विचारावं लागेल आमचा काही एक एक मी स्पष्टपणे सांगतो आम्ही कुठलंही टार्गेट घेऊन चालत नाही पण ज्या ठिकाणी आम्हाला असं वाटतं की हे नेते आपल्यासोबत येऊ शकतात आणि त्यांच्या येण्यामुळे पक्षालाही फायदा आहे राज्यालाही फायदा आहे अशा अनेक नेत्यांची आमची चर्चा चालू असते त्यांना जर असं वाटलं की नाही मुख्य धारेमध्ये आपण गेलं पाहिजे मोदीजींसोबत गेलं पाहिजे तर आमचा म्युच्युअल त्याच्यात तो विचार फायनल होतो आणि त्याच्यानंतर प्रवेश होतो तर हे खरंच आहे की अजून काही नेते आमच्यासोबत चर्चेमध्ये आहेत नाही असं काही यादी वगैरे हा विषय नाही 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 असा असा काही चौदा आमदार अण्णा ते ते वगैरे हे आकड्यांमध्ये आम्हाला जायचं नाही मी एवढंच सांगतो हो की जमिनीशी जुडलेले जे नेते आमच्यासोबत येतील त्यांचं आम्ही स्वागत करू